وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا صدق الله مولانا العظيم. سامعین گرامی, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 12 سے میں نے آج کی تلاوت شروع کی اور کچھ آیات آپ کے سامنے پڑھی گئی ہیں. قرآن مجید میں ان آیات میں جو مضمون بیان کیا گیا ہے وہ مضمون کئی بار دہرایا گیا. سورہ فاتحہ سے لے کر آخری پارے کی بیشتر سورتوں میں اس مضمون کو بیان کیا گیا ہے. بظاہر یہ مضمون عام سا ہے لیکن درحقیقت دنیا کی زندگی کو سدھارنے کا یہ ایک محور اور مرکز ہے, اور اگر یہ محور اور مرکز ہماری زندگی سے ختم ہو جائے تو پوری زندگی کے سارے کام بالکل توازن کھو بیٹھتے ہیں اور اس میں بے شمار قسم کی خرابیاں وجود میں آ جاتی ہیں. رب ذوالجلال نے ان آیات میں آخرت کے تصور کو بڑے واضح انداز میں اور خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے, اور ہم میں سے ہر فرد کو یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ اس دنیا میں زندگی بسر کرنے والا ہر انسان جب یہاں سے رخصت ہوگا تو ایسا نہیں ہوگا کہ جس طرح وہ خالی ہاتھ, خالی ذہن اور اعمال سے خالی دنیا میں آیا تھا تو دنیا سے جانے کے بعد بھی اسی طریقے سے وہ خالی واپس جائے گا. نہیں, مال و دولت کے اعتبار سے, دنیا کی زمین اور مال اور متاع کے اعتبار سے تو یقیناً اس کے دونوں ہاتھ خالی ہوں گے, لیکن جب بھی کوئی شخص اس دنیا سے رخصت ہوگا تب وہ آنے والے وقت کی طرح خالی واپس نہیں جائے گا, بلکہ اس کے اعمال کا ایک پورا بوجھ اس نے اپنے کندھوں پہ اٹھایا ہوگا. اس کے عقائد, اس کے نظریات, اس کے تصورات, اس کے کردار, اس کے اچھے برے کام, یہ سب کے سب اس کی ذات کے ساتھ چپکے ہوئے ہوں گے, موجود ہوں گے, اور وہ یہ سارے بوجھ اٹھا کر اس دنیا سے رخصت ہوگا. اور پھر وہاں جا کر اس شخص کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ ایک کامیاب اور بہتر زندگی بسر کرنے کے لائق ہے یا ایک ناکام فرد ہے, اور ناکامی کی صورت میں اسے ایک مستقل عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا. اس کا فیصلہ وہاں پر ہوگا. آیت کا آغاز ایک بڑے عجیب و غریب اور اچھوتی انداز میں کیا جا رہا ہے. رب ذوالجلال فرماتے ہیں وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ, ہر ایک انسان کی بدبختی اور خوشبختی کو ہم نے اس کی گردن میں لٹکا رکھا ہے. جیسے ہم دنیا میں
अपने आसपास के लोगों को देखकर फैसला करते हैं कि यार बड़ा खुश नसीब आदमी है और बड़े अच्छे नसीबों वाला है, देखो कितनी बड़ी ज़मीन का मालिक है, कितनी सहूलतें इसके पास हैं, कैसा अच्छा इख्तदार इसके पास है, कितना बड़ा स्टेटस इसके पास है, इलाके में कैसी इसकी शान और शौकत और शोहरत है, लोग इसको मानते हैं, और हम उसकी इस ज़ाहरी बुदोबाश सहूलतों, औलाद की कामयाबियाँ, ओहदा दर्जा, मालूमता की कसरत, इसकी बिना पर फ़ैसला करते हैं कि ये शख्स बहुत ही अच्छे नसीब वाला है, खुश नसीब है, खुशबख्त है। और अगर किसी के पास माल और दौलत की कमी हो, सहूलतें कम हों, मुख्तलिफ़ किस्म की परेशानियों के शिकार हो, तब उसके बारे में भी अमूमन यही फ़ैसला करते हैं कि यार इसके तो नसीब ही अच्छे नहीं हैं, किस्मत का मारा हुआ ये शख्स है, बड़ी मुश्किल से ज़िंदगी बसर कर रहा है। ये हमारी दुनिया में चूँकि सोच चलती रहती है और हम अपने बारे में, अपने लोगों के बारे में इसी तरह का तबसरा करते रहते हैं, तो अल्लाह ताला ने उसी को बुनियाद बना के हमें ये बात बताई है कि नहीं, दुनिया में जिसे तुम खुश नसीब या बदनसीब समझते हो, इसका फ़ैसला हम करने वाले हैं, तुम नहीं करने वाले। और ये अजीब सा अंदाज़ बताया अल्लाह ने कि हमने हर एक इंसान का नसीब उसकी गर्दन में लटका रखा है, लिखा हुआ है उसकी पेशानी पर, लिखा हुआ है उसके किरदार, उसकी शख्सियत में। और ये लिखी हुई तहरीर हमें दिखाई नहीं देती, लेकिन जिसने ये लिखने का बंदोबस्त कर रखा है उसे ये तहरीर दिखाई भी देती है, और जो उसके लिखने वाले हैं वो भी उसको बखूबी जानते हैं। इसलिए फरमाया कि हर एक इंसान का नसीब हमने उसकी गर्दन में लटका दिया है, एक ऐसी नादीदा तख्ती उसकी गर्दन में लटकी हुई है हम में से हर एक इंसान के गले में, जिसमें बड़े हरूफ से लिखा हुआ है कि ये खुश नसीब इंसान है या ये एक बदनसीब इंसान है। और फरमाया कि ये जो अनदीदा तख्ती है, जो दिखाई नहीं देती, इस लिखी हुई तहरीर को हम नुखरिजु लहू यौमल क़ियामती, क़यामत के रोज़ निकाल कर उसके सामने रख देंगे, उसे विजिबल बना देंगे कि वो उसको देख सकेगा, पढ़ सकेगा। और जब नुखरिजु लहू यौमल क़ियामती, उसे हम क़यामत के रोज़ निकालेंगे, तो वो इस शक्ल में होगी कि वो किताब बन चुकी होगी, किताबन यलक़ाहू मंशूरा, वो एक खुली किताब की सूरत में अपनी गर्दन में लटकी हुई उस तख्ती को देख लेगा और वो पाएगा। गोया कि हम में से हर शख्स अपने नसीब की किताब अपने अमल के ज़रिए से, अपने ख्यालात के ज़रिए से, अपने किरदार के ज़रिए से लिख रहा है, और ये हमारे ही अपने हाथों से लिखी जाने वाली किताब जो अभी फ़िलहाल हमें दिखाई नहीं दे रही, क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला इस किताब को बाकायदा एक दिखाई दी जाने वाली शक्ल में खोल कर हमारे सामने पेश कर देगा। और ये किताब जब खोल के हमारे सामने पेश की जाएगी तो हमसे कहा जाएगा इक़्रा किताबक, ए बंदे अपनी किताब पढ़ ले, ये तुम्हारी किताब है, तुम इसके मुसन्निफ़ और मुअल्लिफ़ हो, क्योंकि इसको तुमने खुद ही लिखा है, इस किताब को अल्लाह ताला ने नहीं लिखा, मैं और आप अपनी अपनी किताब खुद लिख रहे हैं, और मुझे अपनी किताब की फ़िक्र करनी चाहिए कि मैं किस तरीके से अपनी तहरीर बना रहा हूँ और आप अपनी तहरीर किस तरीके से लिख रहे हैं। तो जो अनदीदा तहरीर है, जो अभी विजिबल नहीं है, वो फिर बाद में बिल्कुल दिखाई दे जाने वाली तहरीर की शक्ल इख्तियार कर जाएगी। और अब ये बात कोई अनहोनी सी नहीं लगती, एक ज़माना हो सकता है कि जब लोग ये सोचते हों कि जनाब जो चीज़ हमें दिखाई नहीं दे रही, कैसे वो विजिबल शक्ल में हमारे सामने आ जाएगी, जबकि मौजूदा ज़माने में तो हम बिल्कुल अपनी आँखों से ये काम
देख रहे हैं, अपने हाथों से ये काम कर रहे हैं। बेशुमार लोगों के घरों में कंप्यूटर्स काम कर रहे हैं, एक छोटी सी फ्लैश, एक मामूली सी सीडी, इंतहाई छोटी सी एक मशीन जिसमें कोई चीज़ दिखाई नहीं देती सिवाय इसके कि एक प्लास्टिक का पुर्जा है, इसके सिवा कुछ भी नहीं है। लेकिन आप और हम सब जानते हैं कि उस छोटे से प्लास्टिक के पुर्जे में, उस छोटी सी फ्लैश में सैकड़ों हज़ारों किताबें लिखी हुई मौजूद होती हैं, और जब भी कोई शख्स उसे देखना चाहे तो महज एक हल्का सा टच किया जाता है एक बटन को, और वो न देखे जाने वाली तहरीर दिखाई देने लगती है, बंद किताब खुल जाती है और सारी तहरीरें बिल्कुल आश्कार हो जाती हैं। तो अल्लाह ताला ने भी कुछ इसी तरह का सिस्टम हमारे जिस्म के साथ जोड़ रखा है कि हम जो तहरीर खुद लिख रहे हैं अपने हाथों से, अपने किरदार की सूरत में, अपने आमाल की सूरत में, क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला के फरिश्ते बस मामूली सा इशारा करेंगे और हमारी फ्लैश खुल जाएगी एक किताब की शक्ल में, और फिर वो फरिश्ते अल्लाह का ये हुक्म हमें सुनाएंगे, इक़रा किताबक, अपनी किताब को पढ़ो, कफ़ा बिनफ्सिकल यौमा अलैका हसीबा, आज तेरे हिसाब किताब करने के लिए, तेरी जजा सजा का फ़ैसला सुनाने के लिए, तेरे बदनसीब या खुश नसीब होने का फ़ैसला सुनाने के लिए यही किताब काफ़ी है जो तुमने ख़ुद तहरीर की है। तुम पर कोई फ़ैसला मुसल्लत नहीं किया जाएगा, कोई हाकिम ज़बरदस्ती तुम्हें जन्नत या जहन्नम में नहीं डालेगा, बल्कि तुम अपने ही लिखी हुई तहरीर के मुताबिक अपना फ़ैसला खुद करते हुए दाएं बाएं किसी एक तरफ जाने के हकदार ठहरोगे। कफ़ा बिनफ्सिकल यौमा अलैका हसीबा।